आज डायन इसे जिंदा मार डालेगी क्योंकि इसने डायन के बेटे को चुरा लिया है और इन अंडों के भीतर छिपा दिया है। तो चलिए इस गंदे अंडे को तोड़ते हैं और देखते हैं कि इसमें डायन का बेटा है या नहीं। अरे दोस्तों, इसमें एक लड़की है। चलिए इस लाल अंडे को तोड़ते हैं और देखते हैं। लगता है कि इस लाल अंडे में डायन का बेटा है। अरे दोस्तों, इस लाल अंडे में भी एक लड़की है। अगर आज डायन का बेटा नहीं मिला तो डायन इसे जिंदा नहीं छोड़ेगी। और अब ये पीला अंडा बचा है। क्या इसमें डायन का बेटा मिलेगा या नहीं, इसे देखने से पहले बेटा, तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। वो इस पीले अंडे के अंदर तो डायन का बेटा मिल गया।